तो भाई गाड़ी ना अभी तक सिर्फ 22,000 चली है और फिर भी भाई ऐसी आवाज़ आ रही है। मतलब पता नहीं है क्या ट्रांसमिशन की प्रॉब्लम है या ये हर एक स्कॉर्पियन में, ये तो पता ही नहीं। क्योंकि हमारे पास एक फॉर्च्यूनर है, उसमें बिल्कुल नहीं आती है ऐसी आवाज़। और इसमें देखो, मतलब जैसे आर से डी पे शिफ्ट करूँगा या फिर वापस पार्किंग पे भी लगा दूँगा, फिर भी ऐसी आवाज़ आती है। देखो भाई अब सर्विस पे दिखाएंगे दोबारा।